स्टंप माइक में रिकॉर्ड हुए ये चू चा वाली आवाजें सुनकर आप लोग भी हंसने लगे होंगे। नंबर 3, जब अक्षर पटेल बताते हैं कि ऋषभ स्टंप के पीछे कैसे अजीबोगरीब आवाज निकालते हैं। वो बीच में आवाज भी जो निकलता है ना। नंबर 2, स्टंप माइक की बात हुई और रोहित शर्मा इसमें पीछे हो जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ये जैसू गली क्रिकेट खेल रहा है क्या? नीचे बैठ के रहे, जब तक बॉल खेलेगा नहीं उठलेगा नहीं, नीचे बैठ के रहे। फाइनली नंबर 1, भाई रोहित शर्मा की ये वाली क्लिप मुझे बहुत मुश्किल से मिली है, तो लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज करके जाना। जब कुलदीप यादव थोड़ा ज्यादा विकेट झटकाने लगे। खेलने देना यार, अभी अभी आया, आड़ा मारने देना। एक आउट हुआ, आड़ा मारने